ये मछली आसमान में उड़ती है, ये बस पानी में चलती है, ये एरोप्लेन ये जमीन पे उड़ता है। अरे चिंटू के बच्चे, तूने तो सब गलत कर दिया। अरे पुलिस अंकल, मैं दोबारा से सब सही कर देता हूँ, लेकिन इससे आगे देखने से पहले आपको आपकी मम्मी की कसम है, वीडियो को एक लाइक करके जो नीचे व्हाइट कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है, जल्दी से इसको दबा दो। ये मछली पानी में चलती है, ये बस जमीन पे चलती है, और ये एरोप्लेन ये हवा में उड़ता है। यस।